लो। ये मेरा फ़ोन बिल्कुल डेड था। इसका पीछे का एंड आगे का स्क्रीन वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, बिल्कुल काम के लायक था ही नहीं ये फ़ोन। फिर मेरे को पता चला इनके यहाँ मैं आया यहाँ पे, तो इन्होंने बिल्कुल ओरिजिनल इन्होंने बैक का लगाया, पूरा ये हाउस सिंगापुर का काम किया और ओरिजिनल डिस्प्ले लगवाया इन्होंने, और इन्होंने बिल्कुल ओके करके दिया है मुझे। और मेन था इसमें डाटा मेरा बहुत इंपॉर्टेंट है, जो डाटा इन्होंने मुझे रिकवर करके दिया है, इसके लिए इनका बहुत दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। थैंक यू।